अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी। मैं मोहम्मद शाहद, उम्मीद है कि सब भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको खुश रखे और आसानियाँ पैदा फरमाए। डेट है 14 जून की और मोहम्मद इमरान भाई का डेरा है हारूनाबाद सिटी, ज़िला बहावल नगर से। बछड़ियों का काम है इमरान भाई का, पुराने बंदे हैं और ये शुरू से तकरीबन बछड़ियों को ही काम कर रहे हैं। इसके अंदर वीडियो के अंदर आपको 14 बछड़ियाँ नज़र आएंगी। सारी की सारी तकरीबन रेवड़ की बछड़ियाँ हैं और दो दो चार चार करके ये इकट्ठी की गई हैं। और इमरान भाई कहते हैं कि रेट का अगर मामला देखा जाए तो ये इंशाल्लाह आपको काटू जानवर के रेट पे बछड़ियाँ मिलेंगी। ये पालने वाली बछड़ियाँ हैं। इनकी नाफ झालरें आप देख सकते हैं, हाइट लेंथ कोहान हर चीज़। अगर पालने वाला जानवर देखा जाए ना, जिस तरह कलर की देखें, हर बंदे का अपना अपना शौक़ है। बाकी इसके अंदर कलर भी उन्होंने तकरीबन सारे इकट्ठे किए हुए हैं। लाल चीना, काला चीना, साहीवाल, आलमोस्ट बेहतरीन कलर की एक उन्होंने वैरायटी बनाई है। 14 बछड़ियाँ हैं। एक बछड़ा इनके अंदर छोड़ दें लेके, इनसे ज़रा बड़ा हो, ताकत वाला हो इनसे, और इनको आप खुला ही छोड़ें। और इनके आगे आपने डालना है बेशक तूड़ी और आटा डालते जाएं, बेशक तूड़ी और वंडा डालते जाएं। आपको ये बछड़ियाँ बेहतरीन रिज़ल्ट देंगी। ये क्रॉस हो जाएंगी बहुत जल्द। आप इनको बेचेंगे, आपको रोज़ी बनेगी। कन्फर्म गब्बन बछड़ी करके बेचें, आपको रोज़ी बनेगी। आप इनको गैया बना के बेच लें। जो बंदे नई फार्मिंग शुरू करना चाहते हैं उनके लिए सारा सेट ही बड़ा वारे का है, सारी लाट उठा लें। बाकी ये 14 जानवर हैं। इसके अंदर ज़रूरी नहीं है कि 14 के 14 लेने हैं, बेशक 4, 5, 7, 10 जितना भी आपका दिल है, बजट है, आप ख़रीद सकते हैं। रेट की अगर बात करें तो ये 18,90,000 रुपये का सारा फार्म बनता है। 14 गायें बनेंगी। ये आपकी अल्लाह की मेहरबानी से अगर आप ये सारी उठाते हैं 18,90,000 रुपये की 14 गायें। अगर इनको पर पुट्ठे के हिसाब से देखा जाए तो इनकी डिमांड तो वे कर रहे हैं 1,40,000 रुपया, लेकिन उन्होंने कहा कि 1,35,000 की आवाज़ है, जो बंदा सारी लेगा। और अगर आप इनमें से छोटी छोटी, यानी कि वो कह रहे हैं कि अलग करवाएंगे तो रेट कम हो जाएगा, बड़ी बड़ी अलग करवाएंगे तो रेट ज़्यादा हो जाएगा। अगर तो आपके पास पैसे हैं, फार्मिंग शुरू करना चाहते हैं, तो ये बेहतरीन लाट है। एक गर्मी सर्दी बर्दाश्त करने वाला जानवर है, पाकिस्तानी ब्रीड है और तूड़ी वंडे पे भी पलता है, तूड़ी सब्ज़ चारे पे भी पलता है। यानी कि जो भी आपके पास खुराक अवेलेबल है, गर्मी सर्दी बर्दाश्त करने वाले जानवर है। इसमें नुकसान का चांस नहीं है, सिर्फ अल्लाह पाक ज़िंदगी रखे, इनकी तंदुरुस्ती रहे तो इसके अंदर आपको नुकसान नहीं होगा। बाकी ये 18,90,000 रुपया डिमांड बनती है। सारी ख़रीदेंगे तो सारी बात है, इसके अंदर कंसेशन मज़ीद हो जाएगी। इमरान भाई के नंबर स्क्रीन पे हैं। हारूनाबाद से पूरे पाकिस्तान में मिल जाएगा माल।